हे व्हाट्सअप गाइज, हमने कैन यू आर वॉचिंग लेट मी फ्लो। इस वीडियो में मैंने इंग्लिश के कुछ ऐसे सेंटेंसेस लिए हैं जो कि हम अपनी डेली लाइफ में मोस्ट ऑफ द टाइम यूज़ करते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को जरूर मिलेगा। सो फ्रेंड्स, विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। क्या तुम पागल हो? आर यू मैड? इसके लिए हम ये भी बोल सकते हैं आर यू साइको, या फिर ये भी बोल सकते हैं आर यू क्रेजी, या फिर ये भी बोल सकते हैं आर यू इनसेन। ये सभी वर्ड्स हैं जो पागल वर्ड के लिए यूज़ किए जाते हैं। तुम पागल हो गए हो, यू हैव गॉन मैड। क्या तुम पागल हो गए हो, हैव यू गॉन मैड। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है, यू आर आउट ऑफ योर माइंड। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, हाउ डेयर यू। तुम्हारी यह कहने की हिम्मत कैसे हुई, हाउ डेयर यू टू से दिस। तुम्हारी यह करने की हिम्मत कैसे हुई, हाउ डेयर यू टू डू दिस। तुम्हारी उसका हाथ छूने की हिम्मत कैसे हुई, हाउ डेयर यू टू टच हर हैंड। तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, हाउ कैन यू डू दिस। अपनी जुबान पर काबू रखो, कंट्रोल योर टंग। तुमने ऐसा क्यों किया, वाई डिड यू डू दिस। वह मेरे बगल में बैठा है, ही इज सिटिंग बेसाइड मी। मैं रीना नाम की लड़की के साथ बैठा हूँ, आई एम सिटिंग विद अ गर्ल नेम्ड रीना। आजकल टाइम बहुत जल्दी गुजर रहा है, नाउ डेज द टाइम इज पासिंग वेरी सून। क्योंकि कुछ करने को नहीं है, बिकॉज देर इज़ नथिंग टू डू। मैं घर पर ही रहता हूँ आजकल, नाउ डेज आई एम एट माई होम। वह कितनी ढीली पैंट पहनता है, हाउ लूज पैंट ही वियर्स। मुझे टाइट जीन्स पहनना पसंद है, आई लव वियरिंग टाइट जीन्स, या फिर आप ये भी बोल सकते हैं आई लव वियरिंग नैरो जीन्स। मैंने तुम्हारे लिए एक गिफ्ट खरीदा है, आई हैव बॉट अ गिफ्ट फॉर यू। यह किसके लिए है, फॉर हूम इज दिस। मेरे घर पर मेहमान आने वाले हैं, माय गेस्ट्स आर अबाउट टू कम एट माय होम। सो दैट्स इट गाइस, ये थे कुछ ऐसे सेंटेंसेस जो कि हम अपनी डेली लाइफ में मोस्ट ऑफ द टाइम यूज़ करते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, एंड इफ़ यू थिंक दैट आई डिजर्व अ क्रेडिट फॉर मेकिंग दिस वीडियो, सो प्लीज़ टैप ऑन द लाइक बटन एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स, आई विल कैच यू इन द नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद।